दोस्तों, मैं वीडियो शुरू करने से पहले ये बता रहा हूँ कि अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा आपका ही नुकसान होगा। आपको लग रहा होगा मैं मजाक कर रहा हूँ। नहीं यार, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। यहाँ ये लड़का जो बना रहा है वो चीज आपका काम होने वाली है। आपको शुरुआत में देखने पर समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन लास्ट में जो चीज बनी उसे देखकर मैंने इस वीडियो को लाइक कर दिया था। आखिर लड़के ने क्या बना रहा है उसे देखने से पहले अगर बॉय हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, अगर गर्ल हो तो #गर्ल कॉमेंट में लिख देना। लास्ट में ये देखो यार, इस लड़के ने मिनी टॉर्च को बना डाला। ये देखने में और काम करने में एकदम बढ़िया था। चलो, आपने सुंदर हाथों से इसको भी एक लाइक दे दो।